जय हिंद। देखिए यहाँ पे हम लोग एक रिएक्शन करने जा रहे हैं एल्युमिनियम की रिएक्शन HCl के साथ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास जो है एक टेस्ट ट्यूब है जिसमें थोड़ा सा एल्युमिनियम फॉइल मैंने डाला हुआ है और इसमें थोड़ा सा एल्युमिनियम फॉइल हम और डाले दे रहे हैं। ठीक है, ये है हमारा कंसंट्रेट हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी HCl। तो जब हम इसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड को मिलाएंगे, ठीक है, तो इस रिएक्शन के अकॉर्डिंग एल्युमिनियम HCl से मिलकर के क्या बनाएगा, AlCl3, जो इसमें आपको ग्रे कलर का ब्लैकिश जो है अभी दिखाई देगा। इसमें तेजी से बबल बनेंगे, बहुत तेजी से अभी बुलबुले बनेंगे और एक गैस निकलेगी जो व्हाइट स्मोक आप देखोगे। वो व्हाइट स्मोक जो होगा वो हाइड्रोजन गैस का होगा। और जैसा कि हम जानते हैं कि हाइड्रोजन गैस बहुत ही ज्यादा हल्की और एक्सप्लोजिव गैस है, तो इसको चेक कैसे करेंगे कि इसमें बनने वाली गैस हाइड्रोजन ही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने एक स्टूडेंट को बुलाएंगे और वो मैच स्टिक से जब इसको जलाएगा, यहाँ पे माचिस की तीली जलती हुई लाएगा इसके माउथ पे, तो एक पॉप साउंड होगा। ठीक है, अगर वो पॉप साउंड होता है तो इसका मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन गैस है। तो इसको थोड़े समय के लिए रख देते हैं यहाँ पे। रिएक्शन स्टार्ट हो गई है और आपको ऊपर यहाँ पे व्हाइट स्मोक दिख रहा है। स्टूडेंट्स, क्या आपको व्हाइट स्मोक दिख रहा है? कौन सी गैस है? चेक किया जाए इसको। देखिए यहाँ पर मेरे पास एक दूसरी टेस्ट ट्यूब है, हम इस टेस्ट ट्यूब को इसके ऊपर रखे दे रहे हैं। ठीक है, तो इससे होगा क्या कि हाइड्रोजन गैस ऊपर वाली टेस्ट ट्यूब में जो है कलेक्ट हो जाएगी। भाई इसको हाथ से पकड़ना मुश्किल हो रहा है क्योंकि ये कैसी रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक, यानी इसमें हीट बहुत ज्यादा जनरेट होती है और इतनी ज्यादा हीट जनरेट होती है कि इसको हाथ से पकड़ना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर आशु, यहाँ ये मैच स्टिक से जो है जरा जलाइए। सभी लोग पॉप साउंड देखिएगा। देखा? ये पॉप साउंड जो है ये हाइड्रोजन गैस को कंफर्म करता है। देखा? ये जो पॉप साउंड है ये हाइड्रोजन गैस को कंफर्म करता है। ठीक है,